पैर को बिल्कुल ढीला। ये प्रेशर आ रहा है वही पर बस जाओ जो बोलेगा। अच्छा, साइड लेनी है आपको। साइड पर सीधे लेके। साइड लेके आप जी रेडी है। चौधरी इनका नाम सुभाष जी है, सुभाष चौधरी जी। हाउस नंबर 1872। सुभाष लाहौरिया। जोर से बोलो। मेरा नाम सुभाष चंद्र लाहौरिया है। हाउस नंबर 1872, नंगला क्लेव पार्ट 2 में रहता हूँ। उम्र कितनी है आपकी? मेरी उम्र 69 ईयर्स है। और ये मेरे पास 3 दिन से ट्रीटमेंट ले रहे हैं और इनको लोअर स्पाइन में स्पाइन बल्ज थी, नर्व्स प्रेस हो रही थी। और ये कितने टाइम से ये दिक्कत थी आप बताओ? ये लगभग 1 साल से दिक्कत है ऐसी। और L5 और S1 के बीच में कोई नस जो है दब रही थी। 3 दिन से मैं यहाँ ट्रीटमेंट ले रहा हूँ, मुझे अभी कुछ रिलैक्स महसूस हो रहा है। नहीं, जैसे अभी आपने काफी जगह और भी जगह ट्रीटमेंट लिया था, इससे कहीं कोई आराम आया था आपको? इससे पहले मैंने 13 दिन बल्लभगढ़ में सेक्टर 7 में एक्यूप्रेशर का ट्रीटमेंट लिया, वहाँ कोई फायदा नहीं हुआ। उसके बाद फिजियोथेरेपी करवाई 14 दिन, कुछ आर्मी में कुछ सिविल में, उससे फायदा नहीं हुआ। उसके बाद फिर डॉक्टर रोहतास का थी एक्यूप्रेशर, वहाँ पर 1.5 महीने से ट्रीटमेंट लिया 13-14 बार, उससे मुझे कोई विशेष फायदा हुआ ही नहीं। अभी मैं यहाँ 3 दिन से आ रहा हूँ महावीर धर्मशाला। नहीं, महावीर हॉस्पिटल में ये 3 दिन से आ रहे हैं मेरे पास, ठीक है। तो अभी मैंने आप शेयर किया कि इनको मैंने क्या ट्रीटमेंट दिया है और थोड़ा चल के दिखा देंगे और कितना आराम है वो बता। जो चलने में आपको जो दिक्कत आ रही थी अभी आ रही है आपको? अभी जो है मैं चलने में अच्छा महसूस कर रहा हूँ। जो प्रेशर आता था चलने में अभी आ रहा है आपको? वो अभी प्रेशर कम महसूस हो रहा है, कम हुआ है। कैसा लग रहा है? अभी ठीक लग रहा है, पहले से ना अभी ठीक लग रहा है। तो 3 सीटिंग दी है, ट्रीटमेंट क्या दिया मैंने वो आपके साथ शेयर कर दिया, सर ने बता दिया।